मुनाफिकों के इबादत का है जहेज। जन्नत अली के जिक्र की पहली ज़कात है, जन्नत अली के जिक्र की पहली ज़कात है। और कौन अली है बताऊं आपको? मेहराब में अली है तो मेंबर पे भी अली, काबा गवाह दोष पैगंबर पे भी अली, हिजरत की शब रसूल के बिस्तर पे भी अली। जन्नत अली की मिल्क है, कौसर पे भी अली। हर जा अली मिलेंगे ना दामन बचाइए, बचना अली से है तो जहन्नम में जाइए।